अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं दोस्तों आप? उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आपको अल्लाह पाक हिफ्ज़ व ईमान में रखे। तो जी नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अवैस और आप देख रहे हैं फूड सीक्रेट। तो जी नाज़रीन, आज की जो रेसिपी है आपके लिए बहुत ही ख़ास होने वाली है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इसी वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन होगा, उसे दबाकर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो जी नाज़रीन, आज हम स्ट्रॉबेरी का शेक बनाने लगे हैं। तो दोस्तों, स्ट्रॉबेरी जो है बहुत ही इंसान के लिए फ़ायदेमंद होती है। तो चलिए दोस्तों, आज हम बनाएंगे स्ट्रॉबेरी का शेक और मज़े मज़े का शेक। आप काफ़ी वीडियो को एंजॉय करेंगे, तो आपको भी हम रिक्वेस्ट करेंगे कि अपने घर में बनाकर आप पिएँ और एंजॉय करें। तो चलिए दोस्तों,